गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स फ्रॉम स्ट्रॉन्ग फाउंडेशन एकेडमी वी स्टार्ट द ऑनलाइन फिजिक्स क्लासेस टुडे आई डिलीवर द लेक्चर ऑन द टॉपिक मोशन चैप्टर 8 फॉर क्लास 9 फर्स्ट लेक्चर इज ऑलरेडी डिलीवर टुडे इज योर सेकेंड लेक्चर इन फर्स्ट लेक्चर वी डिस्कस अबाउट व्हाट इज द मोशन व्हाट इज द रेस्ट What is the reference point? What is distance? What is displacement? These all topics already discussed in the lecture 1. Today is your lecture 2. What is today's discussions? First, what is the informed motions? Second, non-informed motions. What is your speed? In speed, we discuss यूनिट ऑफ द स्पीड व्हाट इज द स्पीड फॉर्मूला एवरेज स्पीड क्या होता है देन वी डिस्कस स्पीड विद डायरेक्शंस इट मींस वेलोसिटी के बारे में हम लोग डिस्कस करेंगे एंड ऑल्सो डिस्कस एवरेज वेलोसिटी देन आफ्टर वी डिस्कस एक्सेलरेशन तो फर्स्ट ऑफ ऑल स्टूडेंट यू क्लियर योर कॉन्सेप्ट अबाउट द इनफॉर्म मोशन बाय नेम इट इज क्लियर इनफॉर्म मींस व्हाट यू अंडरस्टैंड If any object travel a distance is equal in equal interval, it means what you understand. यदि कोई भी object equal distance, जैसे for example, this is your point A, this is your point B, this is your point C, this is your point D. For example, this car is now moved from point A to B. Distance is 5 meter. I am taking. For example, time takes 1 second. If this object in second next interval means again in 1 second and from point B to C, if it travels 5 meter means every second this object travel 5 meter distance. From B to C, also C to D, he travels 5 meter distance. So, according to concept, informed motion means what you understand. If any object travels equal distance means every interval. What is your interval? 1 second. I am taking here in this example. In every interval, this object travels 5 meter distance. 5 meter distance in every interval. A to B, he travels 5 meters. B to C, he travels 5 meters. Again, C to D, 5 meters. In every interval means this is your time taken from B to C, 1 second. Again, C to D, what is the time taken? 1 second. So this is your basic concept about the informed motion. Informed motion means कोई भी object हो, equal distance. इक्वल इंटरवल में ट्रेवल करता है तो उस ऑब्जेक्ट के मोशन को हम लोग क्या बोलेंगे इनफॉर्म मोशन उस ऑब्जेक्ट के मोशन को हम लोग क्या बोलेंगे इनफॉर्म मोशन राइट नेक्स्ट नॉन इनफॉर्म मोशन मींस व्हाट यू अंडरस्टैंड कि ऑब्जेक्ट जो है इक्वल इंटरवल में इक्वल डिस्टेंस ट्रेवल नहीं करेगा अगर कोई भी ऑब्जेक्ट इक्वल इंटरवल में इक्वल डिस्टेंस ट्रेवल नहीं करता है उस ऑब्जेक्ट के मोशन को हम लोग क्या बोलते हैं नॉन इनफॉर्म मोशन इट मींस बाय एग्जांपल यू अंडरस्टैंड जैसे फॉर एग्जांपल कोई भी ऑब्जेक्ट है पॉइंट ए से ट्रेवल करता है पॉइंट बी पे पहुंचा 1 सेकंड में इफ ही टेक्स ट्रेवल डिस्टेंस इज 3 मीटर अनदर सेकंड फॉर एग्जांपल 1 सेकंड में यदि वो 5 मीटर डिस्टेंस ट्रेवल कर रहा है यानी एवरी इंटरवल में वो अनइक्वल डिस्टेंस ट्रेवल करता है एवरी इंटरवल में ही ट्रेवल्स अनइक्वल डिस्टेंस तो सच टाइप ऑफ मोशन इज कॉल्ड नॉन इनफॉर्म मोशन सच टाइप ऑफ मोशन इज कॉल्ड नॉन इनफॉर्म मोशन राइट तो दिस टू आर बेसिक कॉन्सेप्ट इनफॉर्म मोशन में क्या हो रहा है जो भी एनी ऑब्जेक्ट ट्रेवल इक्वल डिस्टेंस इन इक्वल इंटरवल इक्वल डिस्टेंस मीन्स एवरी इंटरवल में इंटरवल मीन्स व्हाट यू अंडरस्टैंड हियर टाइम इन ईच इंटरवल इज इक्वल इन दिस एग्जांपल आई एम टेकिंग 1 सेकंड
In every 1 second, this object travels 5 meter distance. So that this type of motion is called uniform motion. Non-uniform motion means what? You understand? कि equal interval में equal distance ये travel नहीं करता है. Here I am taking from A to B. In 1 second he travel 3 meter. Any object travel 3 meter distance. In another second this object travels 5 meter. यानी equal every interval में वो different distance travel करता है. Such type of motion is called non-uniform motion. Right? Next is your speed. Very important concept. आप लोग पहले से भी पढ़ रहे हो. In earlier classes you also read about the speed, accelerations. But you understand what is the basic concept? What is the basic concept about the speed? Speed means what you understand? यदि कोई भी object unit time में जो जितनी डिस्टेंस ट्रेवल करता है उसको हम बोलते हैं वो उस ऑब्जेक्ट का स्पीड है. जैसे फॉर एग्जांपल यदि कोई बस है यूनिट टाइम मींस 1 सेकेंड. 1 सेकेंड में जैसे फॉर एग्जांपल ही ट्रेवल्स 10 मीटर डिस्टेंस. तो व्हाट इज द स्पीड फॉर दिस बस? स्पीड ऑफ दिस बस इज 10 मीटर पर सेकेंड. मीन यूनिट ऑफ द स्पीड इज मीटर पर सेकेंड और किलोमीटर पर आवर सेंटीमीटर पर सेकेंड. दिस आर द यूनिट ऑफ द स्पीड. राइट? व्हाट इज द बेसिक फॉर्मूला ऑफ द स्पीड फ्रॉम दिस कॉन्सेप्ट? मैंने क्या बोला कि 1 सेकेंड में एवरी यूनिट टाइम में जो डिस्टेंस ट्रेवल करता है वो उस ऑब्जेक्ट का स्पीड है. यूनिट टाइम मीन्स 1 सेकेंड में जो डिस्टेंस ट्रेवल करता है वो उस ऑब्जेक्ट का क्या है? स्पीड है. हियर इन दिस एग्जांपल 1 सेकेंड में ये बस जो है 10 मीटर डिस्टेंस ट्रेवल कर रहा है. तो नाउ व्हाट इज द स्पीड? 1 सेकेंड में 10 मीटर पर सेकेंड इस बस का स्पीड हुआ. इस बस का 10 मीटर पर सेकेंड स्पीड हुआ. नाउ व्हाट इज द फॉर्मूला फॉर द स्पीड अकॉर्डिंग टू दिस कॉन्सेप्ट? स्पीड ऑफ द फॉर्मूला इज v इक्वल टू डिस्टेंस अपॉन टाइम. डिस्टेंस अपॉन टाइम यूनिट टाइम में जो डिस्टेंस ट्रेवल करता है उस ऑब्जेक्ट का वो स्पीड कहलाता है. यूनिट टाइम में जो डिस्टेंस ट्रेवल करता है वो ऑब्जेक्ट का स्पीड है. राइट? आपको यूनिट डेराइव याद करने की कोई जरूरत नहीं है. यू अंडरस्टैंड द कॉन्सेप्ट हियर. व्हाट इज द बेसिक फॉर्मूला ऑफ द स्पीड? डिस्टेंस अपॉन टाइम. व्हाट इज द यूनिट ऑफ द डिस्टेंस? मीटर. व्हाट इज द यूनिट ऑफ द टाइम? सेकेंड. देन व्हाट इज द यूनिट? मीटर पर सेकेंड. उसी तरह से किलोमीटर पर आवर, सेंटीमीटर पर सेकेंड. ये आपका स्पीड का यूनिट हुआ. So always clear your concept about any physical quantity. Now here in previous lectures already I have discussed कोई भी physical quantity है जिसका सिर्फ हम magnitude ही consider करते हैं. We only talk about the magnitude. Such type of physical quantity is called scalar quantity. Here in case of speed we do not discuss about the direction. Only we discuss about the magnitude because in the formula, what is the formula? Unit time में जो distance, distance is your scalar quantity. Distance is your scalar quantity. In this case, in case of distance, we only measure the magnitude value. We do not define the direction. हम लोग ये उसमें consider ही नहीं करते. Distance जब भी measure करते हैं, तो object किस direction में जा रहा है? We do not consider. हम लोग को उसे कोई लेना देना नहीं है. What you are doing? Only magnitude. Such type of physical quantity is called scalar quantity. Distance is your scalar quantity. That's why speed is also your scalar quantity. In case of speed, we only consider the magnitude, not direction. Only we consider the magnitude. That's why speed is your scalar quantity. Now, very important.
concept. Here we discussed uniform motion or non-uniform motion. Similarly, in case of speed, we can say uniform speed, non-uniform speed. तो uniform speed में क्या हुआ? एक every interval में यदि motion uniform motion होगा, तो उसका speed भी क्या हुआ? Uniform speed होगा. यदि motion non-uniform होगा, speed क्या हुआ? Non-uniform speed होगा. तो जो concept हम लोग uniform motion में किए थे, discuss किए थे कि एवरी इंटरवल में इक्वल डिस्टेंस कोई भी ऑब्जेक्ट ट्रेवल करता है उसको हम लोग इनफॉर्म मोशन बोलते हैं. इन केस ऑफ स्पीड एवरी इंटरवल में इक्वल डिस्टेंस ट्रेवल करता है तो स्पीड का वैल्यू क्या होगा? कांस्टेंट होगा. स्पीड का वैल्यू क्या होगा? कांस्टेंट होगा. फॉर एग्जांपल, फॉर दिस केस जो मैं ऑलरेडी एग्जांपल दे चुका हूं, व्हाट इज स्पीड बिटवीन पॉइंट ए टू बी, डिस्टेंस ट्रेवल 5 मीटर टाइम 1, स्पीड इज योर 5 मीटर पर सेकंड. इन दिस बी टू सी के बीच में स्पीड कितना है? डिस्टेंस ट्रेवल 5 मीटर टाइम 1 सेकंड, स्पीड इज योर 5 मीटर पर सेकंड. फ्रॉम सी टू डी में डिस्टेंस ट्रेवल 5 मीटर टाइम सेकंड 1 सेकंड, स्पीड इज 5 मीटर पर सेकंड. इट मींस इनफॉर्म मोशन के केस में स्पीड जो है एवरी इंटरवल में सेम वैल्यू है. इन केस ऑफ इनफॉर्म मोशन के केस में यदि मोशन इनफॉर्म होगा तो स्पीड क्या होगा? इनफॉर्म स्पीड होगा. इनफॉर्म स्पीड मींस व्हाट यू अंडरस्टैंड, एवरी इंटरवल में ऑब्जेक्ट का स्पीड जो होगा उसका वैल्यू सेम होगा और भी कैसे कांस्टेंट होगा. तो इनफॉर्म स्पीड मींस जब भी इनफॉर्म स्पीड की बात होगी तो आप तो कॉन्सेप्ट में क्या ध्यान रखना होगा कि स्पीड ऑलवेज कॉन्स्टेंट और भी कैसे उसका वैल्यू एवरी इंटरवल में सेम होगा. इन केस ऑफ नॉन इनफॉर्म मोशन, ऑलरेडी नॉन इनफॉर्म का कॉन्सेप्ट हम लोग जानते हैं कि एवरी इंटरवल में इक्वल डिस्टेंस ट्रेवल नहीं करता है. इट मींस स्पीड इज नॉट कांस्टेंट इन एवरी इंटरवल. फॉर दिस केस फ्रॉम ए टू बी व्हाट इज द स्पीड? 3 मीटर डिवाइडेड बाय 1 सेकंड, 3 मीटर पर सेकंड. बी टू सी व्हाट इज द डिस्टेंस ट्रेवल? 5 मीटर अपॉन 1 सेकंड. इन एवरी नॉन यूनिफॉर्म केस में क्या हो रहा है? एवरी इंटरवल में स्पीड जो है डिफरेंट है. स्पीड जो है डिफरेंट है. इट मींस नॉन यूनिफॉर्म के केस में एवरी इंटरवल में ऑब्जेक्ट का स्पीड डिफरेंट होगा. देन यदि स्पीड डिफरेंट होगा, नाउ कम टू द कॉन्सेप्ट, कम हियर एवरेज स्पीड. जैसे फॉर एग्जांपल आप बाइक ट्रेवल कर रहे हो, फ्रॉम वन प्लेस टू अनदर प्लेस जब बाइक से आप जाते हो, समटाइम्स आपका स्पीड 0 भी रहता है, समटाइम्स स्पीड 10 मीटर पर सेकेंड भी रहता है, समटाइम्स स्पीड 25 मीटर पर सेकेंड रहता है, समटाइम्स स्पीड 5 मीटर पर सेकेंड होता है, फिर अगेन 0 भी होता है. इट मीन्स एवरी इंटरवल में स्पीड आपका बाइक का चेंज हो रहा है. देन हाउ टू डिफाइन द स्पीड? व्हाट इज द स्पीड ऑफ द बाइक? तो आप क्या करते हो, जब एक जगह से दूसरे जगह आप जाते हो तो बाइक में जो मीटर रीडिंग रहता है उसमें आप क्या देखते हो, कितना मैंने डिस्टेंस ट्रेवल किया. फॉर एग्जांपल आपने 20 मीटर डिस्टेंस ट्रेवल किया और टाइम आपने देखा कि 10 सेकंड मुझे लगा. यहाँ पर क्या हो रहा है? नॉन यूनिफॉर्म एवरी इंटरवल में स्पीड चेंज कर रहा है. इस केस में हम लोग क्या है कॉन्सेप्ट अंडरस्टैंड करते हैं, एवरेज स्पीड. हम लोग एवरेज स्पीड की बात करते हैं. जब कोई भी पूछता है कि आपके बाइक का स्पीड क्या है, ड्यूरिंग दैट पीरियड इफ यू आर मूविंग फ्रॉम वन प्लेस टू अनदर प्लेस, तो वी व्हाट यू आर डूइंग, यू कैलकुलेट द टोटल डिस्टेंस डिवाइडेड बाय टोटल टाइम, देन दैट वैल्यू इज कॉल्ड एवरेज स्पीड. यदि मोशन नॉन इनफॉर्म होगा एवरी इंटरवल में स्पीड जो होगा वो डिफरेंट होगा, सो दैट वी कैनॉट डिफाइन द वैल्यू ऑफ द object of the speed. In this case, to what is the concept? Now come to here, concept is average speed. What is it, how to calculate the average speed? What you are doing? Total distance upon total time. जैसे मैंने example में bike में क्या दिया था, एक जगह से दूसरे जगह जब जा रहे थे
तो एवरी इंटरवल में समटाइम्स सबका स्पीड जीरो हो रहा था, समटाइम्स स्पीड 5 मीटर पर सेकंड है, समटाइम्स 20 मीटर पर सेकंड है, समटाइम्स आपका अगेन 15 मीटर पर सेकंड है। तो इस केस में हम लोग क्या करेंगे कि टोटल डिस्टेंस कैलकुलेट करेंगे, एक जगह से दूसरे जगह जाने में जो डिस्टेंस लगा, तो जैसे फॉर एग्जाम्पल 20 मीटर बाइक ने ट्रेवल किया और टाइम लगा 5 सेकंड, व्हाट इज द वैल्यू ऑफ द एवरेज स्पीड, 4 मीटर पर सेकंड। यूनिट इज सेम, जो स्पीड का यूनिट होगा मीटर पर सेकंड है, किलोमीटर पर आवर है, सेंटीमीटर पर सेकंड है, सेम यूनिट हियर इज सेम, बिकॉज व्हाट इज द फार्मूला, टोटल डिस्टेंस अपॉन टोटल टाइम, डिस्टेंस का यूनिट होता है मीटर, टाइम का यूनिट होता है सेकंड, दैट्स व्हाई द यूनिट ऑफ द एवरेज स्पीड इज हियर सेम एज जो भी आपका स्पीड का यूनिट होगा, वही सेम यूनिट जो होगा एवरेज स्पीड का भी होगा। अब यहीं पर क्या है, यहां हम लोग स्पीड में दो कॉन्सेप्ट सीखे, फर्स्ट स्पीड के बारे में, स्पीड को हमने दो पार्ट्स में डिवाइड किए, इनफॉर्म स्पीड और नॉन इनफॉर्म स्पीड। इनफॉर्म स्पीड के केस में क्या है कि स्पीड का वैल्यू कांस्टेंट है, स्पीड का वैल्यू कांस्टेंट है। नॉन इनफॉर्म केस में स्पीड का वैल्यू कांस्टेंट नहीं है, एवरी इंटरवल में चेंज कर रहा है। तो नॉन इनफॉर्म स्पीड के केस में हम लोग क्या टर्म फिजिक्स टर्म डिफाइन किए, एवरेज स्पीड, एवरेज स्पीड, राइट। देन वन कॉन्सेप्ट इज ऑल्सो कम हियर, इंस्टेंट स्पीड। इंस्टेंट स्पीड मीन्स जब फॉर एग्जाम्पल आप जब बाइक ट्रेवल कर रहे हो, ये कैलकुलेट करना वेरी टफ हुआ फॉर इंस्टेंट स्पीड। यदि आप बाइक ट्रेवल करते हो, मैं पूछता हूँ कि 1 सेकंड बाद व्हाट इज योर स्पीड, व्हाट यू आर डूइंग, एट सेम इंस्टेंट आप अपने मीटर पे देखते हो कितने आपने ट्रेवल किया, जो डिस्टेंस ट्रेवल किया, मान लो 2 किलोमीटर 2 मीटर ट्रेवल किया, 2 मीटर डिवाइडेड बाई 1 सेकंड, तो उस इंस्टेंट पर जिस समय मैं आपसे पूछ रहा हूं, उस इंस्टेंट पे जो स्पीड होगा, उस स्पीड को हम लोग बोलते हैं इंस्टेंट स्पीड। हियर थ्री कॉन्सेप्ट, इनफॉर्म स्पीड, एवरेज स्पीड, देन थर्ड वन इज योर इंस्टेंट स्पीड। नाउ यदि हम फोर्थ वन इज योर स्पीड विद डायरेक्शन, अभी हमने स्पीड में क्या डिस्कस किया, सिर्फ मैग्नीट्यूड की बात की, नॉट डायरेक्शन, दैट्स व्हाई स्पीड क्वांटिटी जो है स्केलर क्वांटिटी है। व्हेन वी आर टॉकिंग, यदि हम स्पीड के साथ डायरेक्शन की जब बात करते हैं कि जो कोई भी ऑब्जेक्ट किस डायरेक्शन में जा रहा है, नॉर्थ जा रहा है, साउथ जा रहा है, वेस्ट जा रहा है, कि स्ट्रेट जा रहा है, कि कर्व सब में जा रहा है, जब व्हेन वी आर डिस्कसिंग डायरेक्शंस, देन सेम क्वांटिटी स्पीड नाउ डिफाइंड बाय अनदर क्वांटिटी वेलोसिटी, अनदर क्वांटिटी वेलोसिटी। इन वेलोसिटी में हम लोग क्या कर रहे हैं, वी डिफाइन मैग्नीट्यूड एंड डायरेक्शन, मैग्नीट्यूड एंड डायरेक्शन। जब कोई भी फिजिकल क्वांटिटी में जब हम डिफाइन करेंगे मैग्नीट्यूड और डायरेक्शन, इट मीन्स वो किस तरह का फिजिकल क्वांटिटी होगा, वेक्टर क्वांटिटी होगा। यदि किसी भी फिजिकल क्वांटिटी में मैं मैग्नीट्यूड और डायरेक्शन जब दोनों की बात करूंगा, इट मीन्स वो फिजिकल क्वांटिटी किस तरह का है, वेक्टर क्वांटिटी है। तो नाउ योर वेलोसिटी इज योर वेक्टर क्वांटिटी। जब हम स्पीड को डायरेक्शन के साथ डिफाइन करेंगे, उस टर्म को हम लोग किस टर्म से डिफाइन कर रहे हैं, वेलोसिटी। अब है यहां पर दो फैक्टर आ गए, मैग्नीट्यूड भी डिफाइन कर रहा हूं मैं, डायरेक्शन भी डिफाइन कर रहा हूं, राइट। तो मैग्नीट्यूड वेलोसिटी का वैल्यू दोनों केस में चेंज कर सकता है। यदि हम मैग्नीट्यूड चेंज कर रहे हैं, यदि डिस्टेंस डिफरेंट डिफरेंट डिस्टेंस डिफरेंट इंटरवल में है, तो वहां वेलोसिटी का वैल्यू चेंज हो रहा है, राइट। डायरेक्शन चेंज करने से भी वेलोसिटी का वैल्यू चेंज हो सकता है, क्योंकि वेलोसिटी जो टर्म है, हम लोग उसमें मैग्नीट्यूड और डायरेक्शन दोनों डिफाइन करते हैं। और डायरेक्शन के जैसे फॉर एग्जांपल समटाइम्स इफ आई एम सेइंग स्पीड कांस्टेंट है, स्पीड कांस्टेंट का मतलब व्हाट यू अंडरस्टैंड, या अगेन कम अगेन इनफॉर्म और नॉन इनफॉर्म कॉन्सेप्ट को यहां भी हम लोग यूज करेंगे वेलोसिटी के केस में। यदि मोशन मेरा इनफॉर्म होगा, तो उसको हम लोग क्या बोलेंगे, इनफॉर्म वेलोसिटी। यदि मोशन मेरा इनफॉर्म होगा, तो उस ऑब्जेक्ट के मोशन को हम लोग क्या बोलेंगे, इनफॉर्म वेलोसिटी, उस ऑब्जेक्ट के मोशन को इनफॉर्म वेलोसिटी। इट मीन्स एवरी इंटरवल में इक्वल डिस्टेंस ये ऑब्जेक्ट जब ट्रेवल करेगा और उसमें डायरेक्शन डिफाइन रहेगा कि किस डायरेक्शन में ऑब्जेक्ट जा रहा है, तो उस टर्म को हम लोग किससे डिफाइन करेंगे, इनफॉर्म वेलोसिटी से डिफाइन करेंगे। इनफॉर्म वेलोसिटी मीन्स एवरी इंटरवल में इक्वल डिस्टेंस ट्रेवल कर रहा ऑब्जेक्ट,
व्हाट इज द फॉर्मूला ऑफ द यूनिफॉर्म वेलोसिटी? डिस्टेंस के जगह पे हम लोग यहाँ पर क्या डिफाइन करेंगे? डिस्प्लेसमेंट। ऑलरेडी प्रीवियस लेक्चर मैंने डिफाइन किया हूँ डिस्टेंस और डिस्प्लेसमेंट के बारे में। यदि डिस्टेंस को डायरेक्शन से हम डिफाइन करेंगे उस टर्म को हम लोग डिस्प्लेसमेंट बोलते हैं। तो नाउ हियर योर ट्रेवल डिस्टेंस इज डिफाइंड बाय द डिफाइंड विद योर डायरेक्शंस, दैट्स व्हाई डिस्टेंस के जगह पर जो स्पीड में हम लोग डिफाइन किए थे टर्म, उस जगह पर हम लोग कौन सा क्वांटिटी डिफाइन करेंगे? फिजिकल क्वांटिटी डिस्प्लेसमेंट। डिस्प्लेसमेंट डिवाइडेड बाय टाइम। अब इस केस में क्या हो रहा है? कोई भी ऑब्जेक्ट किसी भी डायरेक्शन में, मान लो किसी भी रैंडमली कहीं से भी घूम फिर के आता है, तो मैं को स्पीड वेलोसिटी फाइंड आउट करना होगा। तो डिस्प्लेसमेंट में क्या इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट है कि डिस्प्लेसमेंट फाइंड आउट करने के लिए व्हाट यू आर डूइंग, इनिशियल और फाइनल पॉइंट के बीच में जो शॉर्टेस्ट डिस्टेंस होता है उसको हम लोग डिस्प्लेसमेंट करते हैं। तो इस केस में जब इनफॉर्म वेलोसिटी कैलकुलेट करेंगे तो हम देखेंगे कि इनिशियल और फाइनल पॉइंट के बीच का जो शॉर्टेस्ट डिस्टेंस होगा वो डिस्प्लेसमेंट होगा, और उसको कवर करने में कितना टाइम लगा वो टाइम हम मेंशन करेंगे। दैट क्वांटिटी जो वैल्यू आएगा वो वैल्यू क्या होगा? स्पीड वेलोसिटी, इनफॉर्म वेलोसिटी। इन केस ऑफ इनफॉर्म वेलोसिटी एवरी इंटरवल में ऑब्जेक्ट का वैल्यू जो होगा, मैग्नीट्यूड जो होगा सेम होगा, जिस तरह से इनफॉर्म स्पीड के केस में था एवरी इंटरवल में ऑब्जेक्ट का स्पीड सेम है। यदि मैं यहां पर डिफाइन कर दूं ये ऑब्जेक्ट वेस्ट से ईस्ट डायरेक्शन में जा रहा है, नाउ यार आई एम डिफाइनिंग द डायरेक्शन, दैट्स व्हाई सेम ऑब्जेक्ट नाउ डिफाइन बाय टर्म वेलोसिटी एवरी इंटरवल में। नाउ एवरी इंटरवल में इस ऑब्जेक्ट का वेलोसिटी कितना है? 5 मीटर पर सेकेंड। बिकॉज हियर मैग्नीट्यूड के साथ साथ मैंने डायरेक्शन डिफाइन किया कि ये ऑब्जेक्ट जो है वेस्ट से ईस्ट की ओर जा रहा है, दैट्स व्हाई जो स्पीड में जो हमने डिफाइन किया था, नाउ दिस स्पीड टर्म नाउ कन्वर्टेड इनटू वेलोसिटी टर्म, राइट। तो दिस वेलोसिटी यदि हमें डिफाइन करना हुआ तो कैसे डिफाइन करेंगे? डिस्प्लेसमेंट अपॉन टाइम। इनफॉर्म वेलोसिटी के केस में वेलोसिटी का मैग्नीट्यूड ऑलवेज कॉन्स्टेंट बिकॉज इक्वल इंटरवल में इक्वल डिस्टेंस ट्रेवल कर रहा है। नाउ नेक्स्ट, यदि मोशन नॉन इनफॉर्म होगा, यदि इफ द मोशन इज नॉन इनफॉर्म देन हाउ टू डिफाइन वेलोसिटी? तो नॉन इनफॉर्म के केस में जो वेलोसिटी होगा उसको हम क्या बोलेंगे? नॉन इनफॉर्म वेलोसिटी। नॉन इनफॉर्म वेलोसिटी इट मीन्स इक्वल इंटरवल में इक्वल डिस्टेंस यदि नहीं ट्रेवल करेगा ऑब्जेक्ट, तो उस तरह के ऑब्जेक्ट के मोशन को हम लोग बोलते हैं नॉन इनफॉर्म। और नॉन इनफॉर्म के केस में जिस तरह से स्पीड में मैंने टर्म डिफाइन किया था एवरेज स्पीड, उसी तरह से सेम हियर वी डिफाइन एवरेज वेलोसिटी। एवरेज वेलोसिटी मीन्स अब जो मैंने एग्जाम्पल आपको दिया था कि यदि बाइक से आप एक जगह से दूसरे जगह जा रहे थे, मैंने उस स्पीड के केस में डायरेक्शन आप लोगों ने नहीं बताया किस डायरेक्शन में आपको जाना है। यदि मैं आपको डिफाइन कर दूं कि किस रोड नंबर 7 में आपको जाना है, इट मींस रोड नंबर 7 का डायरेक्शन डिफाइन है किसी भी कॉलोनी का, किसी भी एरिया का। यदि रोड नंबर 7 मैंने डिफाइन कर दिया कि इट मींस उसका डायरेक्शन फिक्स हो गया, आइदर वो ईस्ट से वेस्ट हो सकता है, नॉर्थ से वेस्ट हो सकता है, एनी डायरेक्शन विल बी डिफाइंड फॉर दिस केस। अब यदि आप उस रोड में नंबर में जैसे 7 रोड नंबर में आप जा रहे हो तो वहां पर आपका डायरेक्शन फिक्स, इट मींस बट अब क्या है, जिस तरह से स्पीड के केस में आपका स्पीड का वैल्यू एवरी मोमेंट चेंज कर रहा था बिकॉज नॉन इनफॉर्म मोशन था, उसी तरह से इस केस में भी यदि नॉन इनफॉर्म मोशन है तो आपका वेलोसिटी जो होगा एवरी इंटरवल में डिफरेंट होगा। फॉर दिस देन हाउ टू फाइंड आउट द एवरेज वेलोसिटी कॉन्सेप्ट, हाउ टू फाइंड दी वेलोसिटी, यूज द टर्म एवरेज वेलोसिटी। एवरेज वेलोसिटी के केस में हम लोग क्या करेंगे कि डिस्प्लेसमेंट अपॉन टाइम इनिशियल टू फाइनल। और डिस्प्लेसमेंट कैसे निकालते हैं? हाउ टू फाइंड आउट डिस्प्लेसमेंट? फाइनल पोजिशन माइनस इनिशियल पोजिशन, फाइनल पोजिशन माइनस इनिशियल पोजिशन। हाउ टू फाइंड डिस्प्लेसमेंट? फाइनल पोजिशन माइनस इनिशियल पोजिशन, दिस इज योर डिस्प्लेसमेंट। तो एवरेज स्पीड फाइंड आउट करने के लिए डिस्प्लेसमेंट अपॉन टाइम, राइट। नेक्स्ट
उसी तरह से सेम हियर वी डिफाइन द इंस्टेंट वेलोसिटी. इंस्टेंट वेलोसिटी मींस व्हाट यू अंडरस्टैंड, किसी भी इंस्टेंट पे आपसे यदि पूछा जाता है व्हाट इज योर वेलोसिटी, इट मींस उस इंस्टेंट पे आप कितना डिस्टेंस, जो डिस्टेंस आपने ट्रेवल किया है और जो टाइम लगा है वो कैलकुलेट करके आप बता सकते हो, और दैट वैल्यू इज कॉल्ड इंस्टेंट वेलोसिटी. इन दिस केस व्हाट यू आर डूइंग, यदि स्पीड को डायरेक्शन से डिफाइन किए तो वेलोसिटी टर्म डिफाइन किए. वेलोसिटी को टू पार्ट्स में डिवाइड किया गया, इनफॉर्म वेलोसिटी और नॉन इनफॉर्म वेलोसिटी. इनफॉर्म वेलोसिटी के केस में वेलोसिटी का वैल्यू सेम रहा, ऑलवेज कॉन्स्टेंट रहता है क्योंकि मोशन इनफॉर्म मोशन है. दूसरा क्या है, नॉन इनफॉर्म वेलोसिटी के केस में किस टर्म को कैसे में हम लोग डिफाइन कर रहे हैं, एवरेज वेलोसिटी से, एवरेज वेलोसिटी से डिफाइन कर रहे हैं. थर्ड टर्म क्या है, इंस्टेंट वेलोसिटी, उस समय में एट दैट इंस्टेंट व्हाट इज द वैल्यू ऑफ द वेलोसिटी वी डिफाइन, राइट. नाउ नेक्स्ट एक्सीलरेशन. एक्सीलरेशन के पहले एक चीज और मैं डिफाइन करना चाहता हूं आपको. यदि मान लो फॉर एग्जांपल वेलोसिटी में क्या हो रहा है, मैग्नीट्यूड और डायरेक्शन दोनों हम लोग डिफाइन कर रहे हैं. यदि कोई ऑब्जेक्ट सर्कुलर मोशन कर रहा है, यदि कोई ऑब्जेक्ट सर्कुलर मोशन कर रहा है, राइट, और उसका स्पीड कांस्टेंट है, स्पीड कांस्टेंट है, स्पीड कांस्टेंट है, मान लीजिए मैंने स्पीड ले लिया 5 मीटर पर सेकेंड, राइट, 5 मीटर पर सेकेंड के स्पीड से ये ऑब्जेक्ट इस सर्कुलर में घूम रहा है, क्या ये ऑब्जेक्ट का, क्या इस ऑब्जेक्ट का वेलोसिटी चेंज करेगा कि नहीं करेगा, ये क्वेश्चन मार्क है. हाउ कैन डिफाइन, यदि मैंने पूछा यदि कोई भी ऑब्जेक्ट है जिसका की स्पीड कांस्टेंट है 5 मीटर पर सेकेंड, और क्या इस ऑब्जेक्ट, जो ऑब्जेक्ट इस सर्कुलर ऑर्बिट में घूम रहा है, इसका स्पीड चेंज करेगा कि नहीं करेगा, ये किस टाइप का मोशन होगा, स्पीड होगा कि वेलोसिटी, किस टाइप का मोशन होगा. तो यहाँ पर क्या हो रहा है, ये ऑब्जेक्ट का डायरेक्शन एवरी मोमेंट चेंज कर रहा है, एवरी मोमेंट चेंज कर रहा है, दैट्स वाई इसका वेलोसिटी हमेशा चेंज कर रहा है, इसका वेलोसिटी जो है चेंज कर रहा है, ओनली बिकॉज ऑफ डायरेक्शन चेंज, ओनली बिकॉज ऑफ डायरेक्शन चेंज. जिस चीज को हम लोग एक्सेलरेशन में हम लोग डिस्कस करेंगे, इस चीज को हम लोग एक्सेलरेशन में डिस्कस करेंगे, राइट. नाउ व्हाट इज द एक्सेलरेशन, यू ऑलरेडी नो इन प्रीवियस लेक्चर, प्रीवियस लेक्चर में आप ऑलरेडी जानते हो, या 7th-8th क्लास में भी आप एक्सेलरेशन के बारे में पढ़े होंगे. एवरी टर्म कम्स, जैसे पहले हम लोग इनफॉर्म मोशन डिफाइन किए, नॉन इनफॉर्म, इससे आया स्पीड, स्पीड से आया डायरेक्शन डिफाइन करने के बाद वेलोसिटी, देन वेलोसिटी के बाद एक्सीलरेशन टर्म आया. तो जैसे जनरल बुक्स में आप देखते होंगे स्पीड वेलोसिटी डिफाइन करेगा, रेट ऑफ चेंज ऑफ डिस्प्लेसमेंट इज कॉल्ड वेलोसिटी, रेट ऑफ चेंज ऑफ डिस्प्लेसमेंट मींस, रेट मींस रेट ऑफ चेंज ऑफ डिस्प्लेसमेंट, रेट ऑफ चेंज ऑफ डिस्प्लेसमेंट, डिस्प्लेसमेंट अपॉन टाइम, उसी तरह से स्पीड भी रेट ऑफ चेंज ऑफ डिस्टेंस इज कॉल्ड स्पीड. सिमिलरली हियर एक्सीलरेशन, रेट ऑफ चेंज ऑफ वेलोसिटी इज कॉल्ड एक्सीलरेशन, रेट ऑफ चेंज ऑफ वेलोसिटी, रेट ऑफ चेंज ऑफ वेलोसिटी इज कॉल्ड एक्सीलरेशन, यानी चेंज ऑफ वेलोसिटी, यदि वेलोसिटी चेंज करेगा तो एक्सीलरेशन प्रोड्यूस होगा. इफ द वेलोसिटी इज चेंज, इफ द वेलोसिटी इज चेंज, देन डेफिनेटली एक्सीलरेशन उस ऑब्जेक्ट में प्रोड्यूस होगा. तो इंपॉर्टेंट पॉइंट क्या है, एक्सीलरेशन कब प्रोड्यूस होगा, जब वेलोसिटी चेंज होगा. वेलोसिटी कब चेंज होगा, आइदर आप मैग्नीट्यूड चेंज कर रहे हो या उसका डायरेक्शन चेंज कर रहे हो तो वेलोसिटी चेंज होगा. दो यह इंपॉर्टेंट, क्योंकि वेलोसिटी मेरा क्या है, वेक्टर क्वांटिटी है. तो एक्सीलरेशन कब प्रोड्यूस हो सकता है, आइदर यू चेंज योर मैग्नीट्यूड ऑफ द वेलोसिटी, आइदर यू चेंज योर डायरेक्शन. यदि कोई दोनों में से, या दोनों चेंज हो रहा है, कोई दोनों में से या मैग्नीट्यूड चेंज हो तो वेलोसिटी चेंज होगा, मैग्नीट्यूड सेम हो बट डायरेक्शन चेंज हो एक्सीलरेशन प्रोड्यूस होगा, दोनों चेंज हो रहा है एक्सीलरेशन प्रोड्यूस होगा. यहाँ थ्री केस है, जब एक्सीलरेशन कब कब प्रोड्यूस हो सकता है, जब ऑब्जेक्ट का वेलोसिटी चेंज हो रहा है एक्सीलरेशन प्रोड्यूस, यदि वेलोसिटी का मैग्नीट्यूड ऑब्जेक्ट का वेलोसिटी का वैल्यू कांस्टेंट है
डायरेक्शन चेंज हो रहा तो मुझे एक्सीलरेशन प्रोड्यूस होगा। थर्ड केस, मैग्नीट्यूड भी चेंज हो रहा वेलोसिटी का, डायरेक्शन भी चेंज हो रहा, देन एक्सीलरेशन प्रोड्यूस। तो व्हाट इज द डेफिनेशन ऑफ द एक्सीलरेशन? रेट ऑफ चेंज ऑफ वेलोसिटी, रेट ऑफ चेंज ऑफ वेलोसिटी इन यूनिट टाइम, रेट ऑफ चेंज ऑफ वेलोसिटी इन यूनिट टाइम इज कॉल्ड एक्सीलरेशन। चेंज इन वेलोसिटी डिवाइडेड बाय टाइम इज कॉल्ड एक्सीलरेशन। चेंज इन वेलोसिटी डिवाइडेड बाय टाइम इज कॉल्ड एक्सीलरेशन। अब यहां भी क्या होगा? इनफॉर्म एक्सीलरेशन होगा, नॉन इनफॉर्म एक्सीलरेशन होगा। इनफॉर्म एक्सीलरेशन मींस मोशन इनफॉर्म है। अब है क्वेश्चन पॉइंट, यहां पर इंपॉर्टेंट पॉइंट क्या है? यदि मोशन इनफॉर्म मोशन है, स्पीड कांस्टेंट हुआ, सॉरी वेलोसिटी कांस्टेंट होगा। इफ द मोशन इज इनफॉर्म, इफ मोशन इज इनफॉर्म, योर स्पीड इज कांस्टेंट, योर स्पीड इज कांस्टेंट एंड स्पीड का वैल्यू सेम रहेगा। स्पीड का वैल्यू सेम होने का मतलब क्या होगा जी? चेंज इन वेलोसिटी क्या होगा? स्पीड का तो हमेशा वैल्यू 5 मीटर पर सेकंड, 5 मीटर पर सेकंड ही है। इट मींस फाइनल माइनस इनिशियल क्या करेंगे? चेंज क्या होगा वेलोसिटी का? जीरो। चेंज क्या हो गया वेलोसिटी का? जीरो। इन केस ऑफ इनफॉर्म मोशन व्हाट इज द एक्सीलरेशन फॉर द ऑब्जेक्ट? इज जीरो। बिकॉज़ इनफॉर्म मोशन के केस में क्या हो रहा है? वेलोसिटी कांस्टेंट है। वेलोसिटी क्या है? कांस्टेंट है। वेलोसिटी क्या है? कांस्टेंट है। कांस्टेंट मींस व्हाट यू अंडरस्टैंड? इट्स वैल्यू इज ऑलवेज सेम। जैसे 5 मीटर पर सेकंड है, हमेशा इसका 5 मीटर पर सेकंड ही रहेगा क्योंकि मोशन इनफॉर्म है। जब वेलोसिटी का वैल्यू ही चेंज नहीं कर रहा है तो एक्सीलरेशन का डेफिनेशन क्या है? चेंज इन वेलोसिटी। जब वैल्यू ही चेंज नहीं करेगा तो चेंज इन वेलोसिटी का वैल्यू क्या हो गया? जीरो। दैट्स व्हाई एक्सीलरेशन इज जीरो। फॉर इनफॉर्म मोशन के केस में ऑब्जेक्ट का एक्सीलरेशन जीरो होगा। फॉर नॉन इनफॉर्म मोशन के केस में क्या हो रहा है? नॉन इनफॉर्म के केस में वेलोसिटी का वैल्यू एवरी इंटरवल में डिफरेंट डिफरेंट है। तो नॉन इनफॉर्म मोशन के केस में ही एक्सीलरेशन प्रोड्यूस होगा। इफ द मोशन इज नॉन इनफॉर्म, इफ द मोशन इज नॉन इनफॉर्म, यदि मोशन नॉन इनफॉर्म है देन एक्सीलरेशन इज प्रोड्यूस, देन एक्सीलरेशन इज प्रोड्यूस। इफ द मोशन इज नॉन इनफॉर्म, इफ द मोशन इज नॉन इनफॉर्म, नॉन इनफॉर्म मोशन यदि है, वेलोसिटी का वैल्यू एवरी इंटरवल में डिफरेंट है, डिफरेंट वैल्यू होगा वेलोसिटी का वैल्यू डिफरेंट होने से क्या होगा? एक्सीलरेशन प्रोड्यूस। बट एक एक्सेप्शनल केस यहां पर क्या है? इन प्रीवियस में मैंने जो बताया इनफॉर्म मोशन हुआ है तो एक्सीलरेशन जीरो होगा, ठीक है। बट थोड़ी देर पहले मैं आपको एक एग्जांपल बताया था, यदि कोई भी ऑब्जेक्ट सर्कुलर मोशन कर रहा है, इसका वेलोसिटी कांस्टेंट है और कैसे इनफॉर्म मोशन है, इनफॉर्म मोशन है इस ऑब्जेक्ट का, इट मींस इसका वेलोसिटी का वैल्यू कांस्टेंट है। बट हियर डायरेक्शन इज चेंज।